Hello guys, let's make chili oil today. So I am thinking of making it long time back but I couldn't. So today is the day. So I am sharing the recipe with you all guys. So सबसे पहले मैंने किया गैस को ऑन और पैन में हीट किया रिफाइन ऑयल, उसके बाद कर दिया गैस को बंद और सबसे पहले डाला चॉप गार्लिक और सिसमी सीड और चिली फ्लेक्स और डाला थोड़ा सा चिली पाउडर और ये बनकर रेडी है। और मैंने प्रिजर्व किया ग्लास के बोतल में क्योंकि ये हम 2 महीने तक भी खा सकते हैं गाइस। रेसिपी अच्छा लगा तो लाइक कर देना। बाय बाय।